हे एवरीवन। तो चलिए आज मैं आपको अपने क्लास के नए मेहमानों से मिलाती हूँ। तो देखिए ये मेरे क्लास के 3 नए स्टूडेंट्स हैं जो कोने में एक तरफ क्लासरूम की वॉल में बैठे हुए हैं। ये तीनों बहुत ही ज़्यादा शांत है और जब क्लास चलती है तो ये बहुत ही ज़्यादा एक्साइटेड रहते हैं। आजकल ये उड़ना सीख रहे हैं और हमेशा अपनी मम्मी का वेट करते रहते हैं और जब इनकी मम्मी आती हैं तो ये तीनों बहुत ही ज़्यादा खुश हो जाते हैं। तो आई होप आपको ये तीनों स्टूडेंट्स बहुत अच्छे लगे।